सामने मत नाचना। अरे कैसे नहीं नाचेगी, हम कुत्तों ने पैसे दिए। नाच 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 नाच। मुझको राणा जी माफ करना, ऐसी बीमारी समझ कर चांद जिसको आसमान दिल में रखा है। फौजी तूने लंच किया ना? पता था तूने लंच किया ना? जल्दी कर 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 पबजी बैन कराएगा रे बाबू भाई। पबजी साला माइला पबजी बैन कराएगा। अरे भाइयों और बहनों, आज आप लोग 10-20 किल कर रहे हैं, फिर कल और भी किल करेंगे, तो इसलिए मैं सबको बंद करा दूंगा, किसी को नहीं छोड़ूंगा, सबको बंद करा दूंगा। अरे भाइयों जितने भी फ्री फायर खेले ना, जिस दिन मैं खेलूंगा उस दिन 50 को 50 मारूंगा। अरे महिलाओं, जब ये पबजी बैन हो चुका है तो ये डिलीट क्यों नहीं कर रहा है अपने मोबाइल से? और इसको डिलीट कराइए मोबाइल से जल्दी पबजी। अरे सारे सबूत और गहनाओं के बावजूद रखते हुए इसके मोबाइल से पबजी डिलीट कर देना चाहिए। हट, जो मेरे मोबाइल से पबजी डिलीट करेगा इसका जैसे हाल कर दूंगा। अरे हल्की हो जा भारी, 5 रुपये सवारी। आ जाओ भैया, आ जाओ, जल्दी आ जाओ, जल्दी आ जाओ। तुम आ गए, बैठो बैठो बैठो, और भी बैठो, जल्दी आओ जल्दी आओ। कोई है ही नहीं। अरे साले जब से तेरा कि मैं कुछ कर नहीं सकता, तड़पता है ये दिल लेकिन ये आहे पर नहीं सकता। अरे अरे ऊपर आ रहे बंदे। चलो गाइस, लाइक के बटन को दबा दो यार, नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। वैसे इसको मारते हैं हेडशॉट।